हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जैसे ही वेदर चेंज होता है तो सर्दी खांसी होना तो कॉमन प्रॉब्लम है। ऐसे में यदि आप घर का बनाया हुआ काढ़ा पिएंगे तो 50% आपकी प्रॉब्लम कम हो जाएगी। तो मैं आपको बता रही हूँ होममेड काढ़ा, जो कि बहुत ही टेस्टी है और हेल्दी भी है। आप सोचेंगे कि काढ़ा भी अच्छा होता है क्या? नहीं ना। तो चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे एक टोप और डालेंगे लगभग ये 6 कप पानी। अब पानी जब तक गर्म हो रहा है तब तक मैंने ये 1 इंच अदरक का टुकड़ा और 3 तुलसी के पत्ते लिए हैं, इन्हें कूट लेंगे। सारा सामान आपको किचन में ही मिल जाएगा, बाहर से आपको कुछ भी नहीं लाना है। पानी गर्म हो गया है, डालेंगे ये अदरक और तुलसी का पेस्ट, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, 1 छोटा चम्मच अजवाइन, 1 छोटा चम्मच जीरा, 1 छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, 2 बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच सेंधा नमक, आधा छोटा चम्मच नॉर्मल नमक, 1/4 कप लेमन ग्रास और 3 बड़ा चम्मच गुड़। बस अब इसे मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट तक उबलने देंगे। 10 मिनट हो गए हैं, अब इसे छान लेंगे। वाह, क्या खुशबू आ रही है। जब खुशबू इतनी अच्छी है तो टेस्ट कितना बढ़िया होगा। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे बताइए कि आपको इसका टेस्ट कैसा लगा। थैंक यू।